Hi guys, I am Amritansh Sharma and I hope you all are good. And in this video, I'm going to try to answer two big questions. Number one, how much power we people possess over those people who are misusing their power in Bollywood? And number two, how we can help any talented outsider to grow in Bollywood? Let me be clear, I'm not going to trash talk anything about nepotism or any person who supports it. I'm just going to tell you that how we can help any outsider to enter, to set and grow in Bollywood. I really wanted to watch this video till the end because as now, a talent like Sushant Singh Rajput is no more between us. It's high time to realize the fact that I'm going to share. But before we start, I just want to say a few words for Sushant. Sushant Singh Rajput was one of the most talented and hardworking actor we had in Bollywood. He was so much dedicated to his roles that when he signed for movie Bhumikesh Bakshi, he stopped using his cell phone from the day he started preparing for that character till the day the shooting of that movie ended. He was so much versatile and underrated that even after providing so many beautiful movies by playing different characters, we never had the hype for his next film. Honestly, even after being a movie enthusiast, I never saw all his good films in theaters. I never had the respect I have for him now after watching all his videos on social medias after he's gone. His speeches, his interviews, his list of 50 dreams, him following back his fans on Instagram or replying to his fans on Instagram and many more. With every next fact and video, along with gaining respect and love for him, I was also saddened with the fact that why the hell wasn't I excited to watch this guy's next film? The guy who is not only an outsider but had a 90% hit movie record. Ab itne hit films dene ke baad bhi agar audience tumhe support na kare, to insaan to depression mein jayega hi na yaar. Although I'm one of those people who thinks that he was strong enough to handle this pressure and there's a whole big conspiracy behind all this, but still this doesn't change the fact that he was depressed with the fact that even though we support his talent, we don't support his hard work. And that's the thing which needs more detailing. Why do we appreciate talented actors but not their hard work? क्यों हम मनोज वाजपेयी जी को किसी मूवी में देखते हैं तो ये बोलते हैं कि क्या एक्टिंग कर रहा है, मूवी में असली जान तो ये डाल रहा है. पर कल को अगर मनोज वाजपेयी किसी मूवी में एज ए लीड एक्टर आते हैं तो हम उनकी मूवी देखने तक नहीं जाते हैं. आई हैव नेवर मेट अ सिंगल फैन ऑफ वरुण धवन एंड अर्जुन कपूर इन माई एंटायर लाइफ, शायद उनकी घटिया एक्टिंग के कारण. स्टिल दीज पीपल आर हैविंग 29.6 मिलियन एंड 11.2 मिलियन फॉलोअर्स ऑन इंस्टाग्राम. And on the other hand, I have never met a single hater of Nawazuddin Siddiqui and Manoj Bajpayee. Yet these people are having only 2.7 million and 1.3 million followers on Instagram. And these are just two examples of each category. Now, why these actors with less talent are having more followers on Instagram as compared to those who we really admire? क्यों जब ये एक्टर्स को सी मूवी में लीड रोल प्ले करते हैं तो मूवी का बॉक्स ऑफिस ओपनिंग बहुत जोरदार होती है और वो मूवी बहुत कमाती है. पर जब ये एक्टर्स को उसी मूवी में लीड रोल प्ले करते हैं तो वो मूवी हार्डली कुछ कमाती है. क्यों इरफान खान जैसे एक्टर्स जिनकी जिस दिन डेथ हुई थी हम लोग बहुत सैड थे, हम लोग बहुत शॉक्ड थे. नो वी वर शेयरिंग हिज फोटोज इन आर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एंड शोइंग द वर्ल्ड दैट हाउ मच डिसहार्टनिंग दैट न्यूज वॉज फॉर अस. वो इंसान जिसके टैलेंट को पूरा वर्ल्ड रिस्पेक्ट करता है, उस इंसान के इंस्टाग्राम पे सिर्फ 805 के फॉलोअर्स थे और उस इंसान की लाइफ की सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल फिल्म जिसमें उन्होंने लीड रोल प्ले करा है, पान सिंह तोमर, उसका बॉक्स ऑफिस कलेक्शन सिर्फ और सिर्फ 20 करोड़ था. व्हाई? आस्क योरसेल्फ व्हाई. बॉलीवुड में बड़े बड़े प्रोडक्शन हाउसेस लिमिटेड ही हैं, जैसे कि धर्मा प्रोडक्शन, सलमान खान फिल्म्स, YRF प्रोडक्शंस. अब ये लोग अगर किसी आउटसाइडर को मूवी ऑफर करते हैं और अगर वो नो बोल देता है तो इनका ईगो हर्ट हो जाता है. इनका ईगो इतना हर्ट हो जाता है कि ये उस एक्टर को बैन कर देते हैं और उतना ही नहीं, ये उस एक्टर को उन सारे प्रोडक्शन हाउसेस से बैन कर देते हैं जिसमें इनके कनेक्शंस हैं. बाय द वे, बाय सेइंग दैट आई एम जस्ट रेफरेंसिंग द फैक्ट कि बेफिक्रे मूवी पहले सुशांत सिंह राजपूत को ऑफर हुई थी पर उन्होंने मना कर दिया था
which proves the fact that he was never into making films with big production houses. He was always into only providing quality content. अब मना करने के बाद इनका ईगो इतना हर्ट क्यों हो गया? क्योंकि इनके पास पावर है. इनके पास इतने पावर क्यों है? क्योंकि इनके पास पैसे हैं. अब जब भी प्रोडक्शन हाउसेस कोई सी भी मूवी निकालते हैं तो हम अपने बिजी और टेंशन फ्री लाइफ से टाइम निकाल कर ये सोच कर इनकी मूवी देखने जाते हैं कि कैसी भी होगी, इतनी बुरी भी नहीं होगी. ये सोच के साथ साथ हम इनकी वो मूवीज भी देख लेते हैं जो महा घटिया होती है. अपना मूड खराब होता है, हमको मूवी एवरेज लगती है, लोग हमसे रिव्यूज मांगते हैं तो हम उनको बोलते भी हैं कि मूवी ओके ओके है, मूवी एवरेज है. जिसके बावजूद लोग मूवी देखने जाते हैं, उनका मूड खराब होता है. अब इससे इन प्रोडक्शन हाउसेस को कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि हम टिकट के पैसे दे चुके हैं, इनके पास पैसा आ चुका है और ये वही पैसे को री इन्वेस्ट करते हैं वैसे ही मूवीज में. मीनवाइल जो भी प्रोडक्शन हाउसेस एक अच्छे टैलेंट को, एक अच्छी स्क्रिप्ट को सपोर्ट करते हैं, हम उनकी मूवीज देखने नहीं जाते हैं. क्यों? क्योंकि अभी भी तो मूवीज देखी थी, बाद में देख लेंगे. ये सोच के साथ साथ हम एक अच्छी मूवी इग्नोर कर देते हैं. आपके लाइफ में ऐसा एक ना एक बार तो हुआ ही होगा कि आपने बुक माई शो ऐप खोला होगा, उसमें देखा होगा कि कौन कौन सी मूवीज लगी है और चूंकि कोई भी बड़े प्रोडक्शन की मूवीज नहीं लगी थी, आपने बोला होगा शिट यार कोई मूवी अच्छी नहीं लगी है और ऐप बंद करके वापस अपने जेब में मोबाइल डाल दिया. ये करने के साथ साथ आपने कभी ना कभी कोई ना कोई एक अच्छी मूवी इग्नोर करी है. इनडायरेक्टली ही सही, बट बाई डूइंग दैट वी डोंट सपोर्ट गुड फिल्म्स. एंड बिकॉज वी टेंड टू सी दीज पीपल मोर एंड मोर इन मूवीज, वी टेंड टू फॉलो देम. वो कहता ना, जो दिखता है वही बिकता है. ऑन द अदर हैंड वो एक्टर्स जिनको हम सच में एडमायर करते हैं, जिनके टैलेंट की हम सच में रिस्पेक्ट करते हैं, उनको सपोर्ट करने के लिए हम क्या करते हैं? अगर इंस्टाग्राम पे कोई पोस्ट आ गई जिसमें उन सबके फेसेस का कोलाज बना हुआ है और नीचे कैप्शन में लिखा हुआ है दीज आर द रियल जेम्स ऑफ बॉलीवुड, वी जस्ट लाइक दैट पोस्ट. वी नीड टू लर्न द फैक्ट दैट लाइकिंग दैट कोलाज इज नॉट इनफ. हियर आर सम एग्जांपल्स. 2012 में धर्मा प्रोडक्शंस ने मूवी निकाली थी स्टूडेंट ऑफ द ईयर. एक एवरेज मूवी होने के बावजूद भी उस मूवी ने 109 करोड़ रुपए कमाए. ऑन द देन उसी साल अनुराग कश्यप की वन ऑफ द बेस्ट एंड मेरी भी ऑल टाइम फेवरेट मूवी गैंग्स ऑफ वासेपुर आई. वो मूवी जो अपने आप में एक मास्टरपीस है. क्यों? क्योंकि उस मूवी में काम करने वाला हर एक एक्टर भी एक मास्टरपीस है. उस मूवी ने सिर्फ 27 करोड़ कमाए. 2016 में एक रॉम कॉम आई थी की एंड का, जिसमें अर्जुन कपूर लीड रोल में थे, लीड रोल में, उसके बावजूद उस मूवी ने 102 करोड़ कमाए. ऑन द अदर हैंड उसी साल मनोज बाजपेयी और राजकुमार राव की मूवी आई थी अलीगढ़. उस मूवी को रॉटन टोमेटोज ने 100% रेटिंग दी है, आईएमडीबी पर 7.8 और गूगल यूजर्स ने 91% रेटिंग दी है. उस सब के बावजूद भी उस मूवी ने सिर्फ 2.7 करोड़ रुपीज कमाए. सिर्फ 2.7 करोड़. वाय हम वो मूवी देखने के लिए थिएटर्स क्यों नहीं गए? जो ग्रैंड ओपनिंग्स इन सब घटिया मूवीज को मिली वो इन मास्टरपीसेस को क्यों नहीं मिली? आई नो आप लोग बोलेंगे कि आयुष्मान खुराना और राजकुमार राव तो आउटसाइडर है और हम उनकी मूवीज देखने थिएटर्स में जाते हैं, पर आपको कभी रियलाइज हुआ है कि आप उनकी सिर्फ कॉमेडी मूवीज थिएटर में देखने जाते हैं? आपने आयुष्मान खुराना की अंधाधुन, बधाई हो, ड्रीम गर्ल जैसी मूवीज को 200 करोड़ के क्लब में तो डाल दिया, लेकिन जब आर्टिकल 15 की बारी आई तो मूवी 100 करोड़ भी क्यों नहीं कमा सकी? हमने राजकुमार राव की स्त्री मूवी को थिएटर में देखे, उसे 100 करोड़ के क्लब में तो डाल दिया, लेकिन जब शादी में जरूर आना जैसी ड्रामा मूवी आई तो वो 15 करोड़ भी क्यों नहीं कमा सकी? वी नीड टू लर्न द फैक्ट दैट देयर आर मोर एंटरटेनिंग जॉनर्स इन बॉलीवुड देन जस्ट एक्शन एंड कॉमेडी लाइक ड्रामा, द जॉनर वेर यू कैन सी द अदर रियलिटीज ऑफ द वर्ल्ड विच यू हैवन सीन येट. आफ्टर वॉचिंग दीज मूवीज एंड स्टोरी लाइंस बेस्ड ऑन रियल इवेंट्स, यू विल गेट अ चांस टू रियलाइज द फैक्ट दैट इफ इट्स नॉट हैपनिंग इन फ्रंट ऑफ मी, इट डजंट मीन दैट इट्स नॉट हैपनिंग. आई नो कि एक्शन एंड कॉमेडी मूवीज ज्यादा फैमिली एंगेजिंग होती है, लेकिन अगर एक अच्छी ड्रामा मूवी आ रही है तो उसको एटलीस्ट इतना सपोर्ट तो करो कि फॉरेन मूवीज के नॉमिनेशन के लिए एटलीस्ट उसे कंसीडर तो किया जाए. रिमेंबर, ऑस्कर अपने बेस्ट फॉरेन फिल्म के नॉमिनेशन में कोई कॉमेडी या एक्शन मूवी नहीं रखता है, वो रखता है ड्रामा. और इंडिया से एक अच्छी ड्रामा मूवी तभी निकल पाएगी जब उसमें कोई एक अच्छा एक्टर काम ही ना करे, बल्कि उसको देखने के लिए अच्छे खासे ऑडियंस भी गई हो और एक अच्छी खासी ऑडियंस का सपोर्ट भी हो. आई हैव टेकन अ प्लेज But from now on, I will only go to theaters to watch those movies which are made by talented actors, talented directors, and talented writers. कोई सी भी नई मूवी का ट्रेलर आए तो उसे देख के मूवी को जज करना शुरू करो कि मूवी में कुछ नया है कि नहीं. जितना बड़ा प्रोडक्शन हाउस हो, जितना बड़ा स्टार हो, उतनी ज़्यादा उम्मीद रखो कि मूवी में कुछ अच्छा है कि नहीं, मूवी में कुछ नया है कि नहीं, मूवी में कुछ यूनिक है कि नहीं. अगर लगे कि नेवर सीन बिफोर कंटेंट है तभी वो मूवी देखने जाओ. If you think that whatever I shared doesn't make any sense, then ask yourself these questions.
why don't we go to theaters to watch those movies in which those actors who we really admire are playing lead role in? क्यों वरुण धवन और अर्जुन कपूर की मूवीज मनोज वाजपेयी और नवाजुद्दीन सिद्दीकी की मूवीज से ज्यादा कमाती है? क्यों एक स्टार किड के बैक टू बैक फ्लॉप्स के बावजूद भी उसको मूवीज मिलती रहती है, लेकिन अगर एक आउटसाइडर की फर्स्ट मूवी फ्लॉप हो जाए तो वो इंडस्ट्री से गायब हो जाता है? क्यों अर्जुन कपूर की कीएन का मूवी ने 102 करोड़ रुपए कमाए पर मांझी द माउंटेन जैसी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मूवी ने सिर्फ 12 करोड़ कमाए? अनकॉन्शियसली ही सही, बट आर वी स्टिल इनटू अपीयरेंसेस? व्हाई डोंट वी गो टू थिएटर्स टू वॉच दोज मूवीज इन विच टैलेंटेड एक्ट्रेसेस आर प्लेइंग लीड रोल इन? व्हाई डोंट वी गो टू थिएटर्स टू वॉच दोज मूवीज विच आर डायरेक्टेड बाय दोज पीपल हु प्रोवाइड अस न्यू कंटेंट थ्रू टैलेंटेड पीपल? व्हाई डिड वी वॉच दीज शिटी फिल्म्स इन थिएटर्स जिनके ट्रेलर को देख के लग रहा था कि मूवी में कुछ नया नहीं है? ना ही मूवी की स्टोरी में कुछ नया था, ना ही मूवी के कैरेक्टर्स में कुछ नया था, मूवी के लीड रोल में भी 1% का चेंज नहीं था। आर वी जजिंग दैट वेदर द मूवी विल बी गुड बेस्ड ऑन द फैक्ट दैट हाउ मच पॉपुलर द लीड एक्टर इज? डू वी एवर कंसीडर द नॉन पॉपुलर डायरेक्टर्स एंड नॉन पॉपुलर एक्टर्स सक्सेस रिकॉर्ड बिफोर वी जज द नेक्स्ट फिल्म? क्यों हमारे यहाँ के अंडररेटेड एक्टर्स को हॉलीवुड अपनी मूवीज में ले लेके अप्रिशिएट करता है लेकिन अपन नहीं? इफ यू कैन आंसर एनी ऑफ दिस क्वेश्चंस लेट मी नो। On the other hand, if you agree with what I shared, ये वीडियो खत्म होते ही follow all your stars on Instagram and Facebook who you really love and respect. Theaters में उनकी movies देखने जाओ and get them the box office collection they deserve. एक बार बड़े production houses को मालूम पड़ गया ना कि हम किसको देखने के लिए और कैसा content देखने के लिए theaters आ रहे हैं, ये लोग झक मार के outsiders को hire करेंगे, उनको support करेंगे, motivate करेंगे, Bollywood से गंदगी खुद निकालेंगे। Gangs of Wasseypur movie में एक dialog है कि हिंदुस्तान में जब तक सिनेमा है लोग ये बनते रहेंगे। वी ऑल एग्री टू दिस डायलॉग, नाउ लेट्स ट्राई एंड एग्री टुगेदर टू चेंज इट। लेट्स ब्रिंग जस्टिस टू सुशांत बाय नॉट लेटिंग एनीवन एल्स गो थ्रू द पेन हिड। लेट्स प्रे दैट नॉट ओनली सुशांत एंड हिज फैमिली गेट्स जस्टिस बट ऑल दोज एक्टर्स हु वर्न एबल टू मेक देयर नेम बिग इनफ टू बी नोन। If you really think इस वीडियो का मैसेज लोगों तक पहुंचना चाहिए, then do share this video. And next time, go to theaters to watch only those movies which are made by talented people. And by saying that, I'm not saying कि जो लोग nepotism से आए हैं, उनकी movies देखने मत जाना। नहीं। There was a time when I was 100% against nepotism. But then one day I saw an interview of Sushant Singh Rajput, in which he said that it's okay that if you are in this industry because of nepotism. It's your privilege and it's okay, it's totally fine. But if any outsider is trying to enter in the industry and trying to grow and you are trying to push him out of his comfort zone in which he's working, that's the point where the problem starts. You know, even after being an outsider, a guy who struggled a lot, wo banda jiske against literally puri ki puri industry khadi thi. इतना सब कुछ होने के बावजूद भी ही वॉज हैविंग सच काइंड ऑफ पॉजिटिव थॉट्स फॉर नेपोटिज्म इज वॉट लेफ्ट मी स्पीचलेस। वी रियली लॉस्ट अ जेम, अ पर्सन हु वुड हैव बीन एबल टू प्रोवाइड अस सो मच मोर ब्यूटिफुल एंड क्वालिटी मूवीज। वी लॉस्ट हिम। But you know, we still have more like him. I mean, not exactly like him, but there are more talented outsiders like him right now in this industry. And we need to preserve them. It's our duty to preserve them. That's it. Thank you so much for watching this video. And again, if you really like the message I shared in this video, do share it. And do let me know your thoughts in the comment section if you want to share anything. That's it. Thank you so much.